हेलो गाइस, तो आप वीडियो में देख रहे हो। ये जो पिनियन है, गिरारी है, इसे हम जीपीटी गिरारी या प्राइमरी गिरारी बोल देते हैं, जो कि स्प्लेंडर एचएफ डिलक्स हीरो की बाइकों में डलती हैं। तो फ्रेंड्स, ये जब डाउन पड़ जाती है यानी कि कट जाती है तो साए साए की आवाज़ आने लग जाती है, जो कि फ्रेंड्स ये क्रैंक शाफ्ट होती है, जिसका हमारा क्लच का और जो साइड एरिया होता है उसमें ऐसे फिट होती है, और ये हमारे क्लच कटोरे की जो गिरारी होती है उसके साथ ऐसे अटैच हो जाती है। प्राइमरी गियर इसे इसलिए बोलते हैं कि फ्रेंड्स, जो पावर जनरेट होती है इंजन की, वो जब हमारे इंजन में जाती है तो ये पहली गिरारी होती है जो हमारे गियर बॉक्स से कनेक्ट करती है उस पावर को। तो इसलिए इसे प्राइमरी गियर यानी कि पहला गियर बोला जाता है। तो ये जब कट जाती है तो बहुत ही बेकार साउंड करती है। आप जैसे फोर्थ गियर में भी चलाओगे तो ऐसे साए साए की आवाज़ आएगी, जैसे कि बाइक पहले या दूसरे गियर में हो। और फ्रेंड्स, ये ओरिजिनल हीरो की ये इसके पार्ट नंबर हैं, और ये 290 यानी कि 300 के समथिंग ये न्यू गिरारी आपको पड़ जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में आप देख सकते हो कि ये इस तरह बेकार साउंड करती है। आप वीडियो में ज़रा इसकी साउंड सुनना। शूटिंग शूटिंग। जब ये कट जाते हैं दूसरी कोई दिक्कत नहीं आती। ये ख़राब हो जाते हैं तो कोई डिफेक्ट नहीं पड़ता हमारे इंजन पर, ओनली फॉर साउंड ख़राब आएगा बाइक का। जब हम जैसे ही थ्रोटल देंगे, रेस देंगे, तो ऐसे सीटी सी बजने लग जाएगी इंजन के अंदर, साए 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 साए। आप आवाज़ में सुन सकते हैं, इस तरह की आवाज़ आएगी। और फ्रेंड्स, ये गरारे बाकी कोई वैसे डिफेक्ट नहीं करेगी हमारे इंजन को। और इस तरह से फ्रेंड्स ये फिट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये जानकारी अगर पता थी तो कमेंट बॉक्स में हमें बताएं। साथ ही फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो बेल आइकन है उसको दबाएं, ताकि जो भी नई वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, इस